मनुष्य अपनी इच्छा एवं आवश्यकता को संतुष्ट करने के लिए अनेकों क्रियाएं करते हैं। एक क्रिया मानवीय क्रिया कहलाती है। वह मानवीय क्रिया जो जीविकोपार्जन के उद्देश्य से की जाती है वह आर्थिक क्रिया कहलाती है। वह क्रिया जो केवल स्वयं की संतुष्टि के लिए की जाती है वह अनैतिक क्रिया कहलाती है। वे सभी क्रियाएं जिनमें एक व्यक्ति जीविका कमाने के लिए विशिष्ट ज्ञान एवं कौशल का उपयोग करता है वह पेशा कहलाती है। जब लोग नियमित रूप से दूसरों के लिए सेवाएं प्रदान करते हैं तथा बदले में उन्हें मजदूरी वेतन मिलता है तो इसे हम रोजगार कहेंगे। लाभोपार्जन के उद्देश्य से की गई नियमित उत्पादन अथवा विक्रय, हस्तांतरण एवं विनिमय की क्रिया व्यवसाय कहलाती है। उचित लाभ कमाना, नए बाजारों की खोज करना, व्यवसाय का विकास एवं विस्तार करना, उपलब्ध संसाधनों का नवीन एवं अनुकूल उपयोग व्यवसाय के आर्थिक उद्देश्य है। व्यवसाय के सामाजिक उद्देश्यों में गुणवत्ता वाली वस्तुओं का उत्पादन, उचित मूल्य, सामान्य कल्याण तथा समाज का उत्थान, उचित लेन देन एवं निवेशकों को उचित प्रतिफल सम्मिलित है। मानवीय उद्देश्यों में कर्मचारियों को उचित पारिश्रमिक एवं प्रोत्साहन, उचित कार्य दशाएं, कार्य संतुष्टि, प्रशिक्षण, विकास एवं पदोन्नति के अवसर आदि सम्मिलित है। राष्ट्रीय उद्देश्य रोजगार के अवसर पैदा करना, सामाजिक न्याय, राष्ट्रीय हित एवं प्राथमिकता तथा सरकार को करों का ईमानदारी से भुगतान व्यवसाय के राष्ट्रीय उद्देश्य है। वैश्विक उद्देश्य व्यवसाय के वैश्विक उद्देश्यों में वैश्विक प्रतियोगी वस्तुओं सेवाओं को उपलब्ध कराना एवं व्यावसायिक क्रियाओं का विस्तार करके धनी एवं गरीब देशों के बीच की दूरी को कम करना सम्मिलित है। उद्योग का अर्थ वस्तु एवं सेवाओं के उत्पादन से, उगाने से अथवा प्रक्रियण से है। प्रकृति के आधार पर इन्हें प्राथमिक, द्वितीय सेवा उद्योग में बांटा गया है। प्राथमिक उद्योग का संबंध प्राकृतिक संसाधनों के निष्कर्षण तथा जैविक पदार्थों के प्रजनन एवं विकास से है। इसे निष्कर्षण एवं जननिक उद्योग में बांटा जा सकता है। द्वितीयक उद्योग प्राथमिक उद्योग के उत्पादों को कच्चे माल के रूप में उपयोग में लाते हैं। यह या तो विनिर्माण उद्योग हो सकते हैं अथवा निर्माण उद्योग हो सकते हैं। विनिर्माण उद्योग तैयार वस्तुओं के उत्पादन में संलग्न है। इन्हें पुनः विश्लेषणात्मक, कृत्रिम तंतु प्रक्रियण एवं संकलन उद्योगों में के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। सेवा उद्योग का संबंध ग्राहकों के लिए विभिन्न प्रकार की सेवाओं की उत्पत्ति एवं प्रक्रियण से है। वाणिज्य उन सभी क्रियाओं का कुल युग है जो वस्तु एवं सेवाओं के विनिमय प्रक्रिया में आने वाली बाधाओं को दूर करती तथा उपभोग के लिए इनकी उपलब्धता को सुगम बनाती है। इसलिए यह व्यापार एवं व्यापार को सुगम बनाने वाली सहायक सेवाओं से मिलकर बना है। आंतरिक व्यापार से अभिप्राय वस्तु एवं सेवाओं के क्रय एवं विक्रय की प्रक्रिया से है। जब व्यापार एक ही देश की सीमाओं के अंतर्गत किया जाता है उसे आंतरिक व्यापार कहते हैं। थोक व्यापार जब वस्तुओं को विनिर्माता अथवा थोक विक्रेताओं से बड़ी मात्रा में खरीद कर छोटी छोटी मात्रा में फुटकर विक्रेताओं को बेचा जाता है तो उसे थोक व्यापार कहते हैं। फुटकर व्यापार जब वस्तु एवं सेवाओं को विनिर्माता अथवा थोक व्यापार से खरीदकर उपभोक्ताओं को थोड़ी थोड़ी मात्रा में बेचा जाता है तो इसे फुटकर व्यापार कहते हैं। बाह्य व्यापार व्यापार जब दो देशों के बीच होता है जिसे बाह्य व्यापार कहते हैं। आयात व्यापार जब वस्तुओं का क्रय विदेशों से किया जाता है तो इसे आयात व्यापार कहते हैं। निर्यात व्यापार जब विदेशों में माल का विक्रय किया जाता है तो उसे निर्यात व्यापार कहते हैं। पुनः निर्यात व्यापार जब वस्तुओं को किसी एक देश से क्रय करके किसी दूसरे देश में बेचा जाता है जिसे पुनः निर्यात व्यापार कहते हैं। वाणिज्य व्यापार सहायक क्रिया वस्तुओं को क्रय विक्रय को सुगम बनाने की विभिन्न प्रकार की अन्य क्रियाओं को संपन्न करने की आवश्यकता होती है। इनमें वस्तुओं का परिवहन, भंडारण, वित्तीय लेन देन एवं वस्तुओं का बीमा सम्मिलित है। उदाहरण के लिए जब चेन्नई का एक व्यापारी दिल्ली के व्यापारी से माल करता है तो उसे वस्तुओं के क्रय एवं विक्रय के अतिरिक्त ये क्रिया भी करनी होती है। वस्तुओं को भौतिक रूप से दिल्ली से चेन्नई ले जाना जिसे परिवहन कहते हैं। चेन्नई में वस्तुओं को पहुंचने के बाद उनका व्यवस्थित रूप से संग्रहण जिसे भंडारण कहते हैं। बैंक के माध्यम से धन की व्यवस्था एवं भुगतान करना जिसे बैंकिंग कहते हैं। दिल्ली में वस्तु लाते समय मार्ग अथवा भंडारण में वस्तुओं को क्षति हानि हो जाने की दशा में जोखिम से बचने जिसे बीमा कहते हैं। डाक एवं टेलीविजन के माध्यम से एक दूसरे को सूचित करना जिसे संप्रेषण कहते हैं। विभिन्न माध्यमों के उत्पादन संबंधी सूचनाएं उपभोक्ताओं तक संप्रेषण करना जिसे विज्ञापन कहते हैं।